हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो देखिए, 74% इंडियन कुड नॉट अफोर्ड हेल्दी डाइट इन 2021, और हमें घर पे अच्छा खाना मिलता है तो हम उस पर चिल्लाते हैं, मम्मी ये क्या दे दी खाने में, टेस्टी नहीं है, अच्छा नहीं बना है, हमें पिज़्ज़ा बर्गर खाना है। और यहाँ पे प्रॉब्लम पूरे देश की यह है कि 74% इंडियंस को हेल्दी डाइट 2021 में मिला ही नहीं। तो देखिए क्या है, मोर देन 74% ऑफ इंडियन could not afford a healthy diet in 2021, the Food and Agriculture Organization of the United Nations said in a report on Tuesday. In 2020, the percentage was 76.2%. In Pakistan, the figure was 82.2%, and in Bangladesh, 66.1% of the population faced difficulties in finding healthy food. Rising food cost, if not matched by the rising income, would lead to more people being unable to afford a healthy diet, the report Regional Overview of the Food Security and Nutrition 2023 Statistics and Trends said. If food costs rise at the same time income fall, a compounding effect occurs that result in even more people unable to afford healthy diets. तो मतलब फूड के कॉस्ट तो बढ़ रहे हैं और इनकम गिर रहा है, तो जो मानो इनकम के अगर नॉर्मल रहता तो इंटू टू अगर इफेक्ट पड़ता है तो अब इनकम अलग गिर रहा है, तो दो चीज़ अलग डायरेक्शन में जा रही है, तो बीच का गैप बढ़ रहा है, तो वो कंपाउंडिंग इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। द FAO रिपोर्ट इज ग्लिम्स ऑफ अ प्रोग्रेस इन मीटिंग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एंड वर्ल्ड हेल्थ असेंबली WHO ग्लोबल न्यूट्रिशन टारगेट। इट्स सेड दैट ड्यूरिंग द पेंडेमिक एंड द 5 F's क्राइसिस, फूड, फीड, फ्यूल, फर्टिलाइजर एंड फाइनेंस, द एशिया पैसिफिक रीजन विटनेस्ड हैरोइंग स्टैटिस्टिक्स। इवन टू डेट द रीजन इज स्टिल सफरिंग फ्रॉम सम प्रोट्रैक्टेड इफेक्ट। द लेटेस्ट स्टैटिस्टिक्स इंडिकेट्स दैट रीजन विद 370.7 मिलियन अंडर नरिश्ड पीपल कंटिन्यूज टू रिप्रेजेंट हाफ ऑफ द ग्लोबल टोटल। सिमिलरली द एशिया एंड द पैसिफिक रीजन अकाउंट्स फॉर हाफ ऑफ द वर्ल्ड सीवियर फूड इनसिक्योरिटी, विथ मोर वुमेन देन मैन बींग फूड इनसिक्योर। तो औरतों को और खराब कंडीशन है, यहाँ पे ये बताया जा रहा है। प्रिवेलेंस रेट ऑन शंटिंग, वेस्टिंग एंड ओवरवेट अमंग चिल्ड्रन अंडर 5 ईयर ऑफ एज एज वेल एज एनेमिया अमंग वुमेन ऑफ रिप्रोडक्टिव एज आर स्टिल ऑफ द मार्क इन टर्म ऑफ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली WHA ग्लोबल न्यूट्रिशन टारगेट, द रिपोर्ट सेड। 16% अंडर नरिश्ड। इट इज सेड दैट 16% ऑफ द कंट्रीज पॉपुलेशन वॉज अंडर नरिश्ड। The impact of undernourishment extended beyond health and nutritional well-being to include economic and social cost. The region, according to report, had a lower prevalence of both moderate and severe food security when compared to world prevalence in 2015. तो यहाँ पे आप देखिए, आपका moderate, severe और lower prevalence, यहाँ पे food security को लेके issue है। Southern Asia showed higher prevalence of severe food insecurity compared with the other sub-region, and it is Eastern Asia where the lowest prevalence of severe food insecurity was observed. तो जो Southern Asia है, ठीक है, Southern Asia, यहाँ पे मतलब इंडिया ये पार्ट आ गया, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार और नीचे में इंडोनेशिया वगैरह है, वहाँ पर आप देखिए insecurity थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है। Compared with the world, Southern Asia had higher percentage of both moderate or severe and severe food insecurity since 2015. It is said that 31.7% of children in India under the age of 5 showed stunted growth. Stunted growth and development are the results of poor maternal health nutrition, inadequate infant and young child feeding practices, and repeated infection in interacting with the variety of other factor over a sustained period. For wasting, low weight for height, India recorded the highest rate of in the region, with 18.7% children under 5 facing a major health problem. Reducing and maintaining childhood wasting to less than 5% is the WHO global nutrition target, the report noted, adding that 2.8% of children below 5 were overweight. Another health risk, तो ओवरवेट भी है बच्चे। इट सेड दैट 53% ऑफ वुमेन एज बिटवीन 15 टू 49 इन इंडिया हैड एनीमिया,
which was the largest prevalence rate in the region in 2019. 8. Anemia impairs health and well-being in women and increases the risk of adverse maternal and neonatal outcomes. The report warned. It also said that 1.6% adults in the country were obese. So, country mein itne log mote hain. On exclusive breastfeeding among infants in the age group of 0 to 5 months, India had improved the prevalence with the percentage of 63.7%, which is higher than the world prevalence of 47.7% India. India had the highest prevalence of low birth weight in the region, 27.4%, followed by Bangladesh and Nepal. तो चलिए अब देखते हैं एक बार इसमें एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या इम्पोर्टेंट हो जा रहा है. सिर्फ डेटा, ये आर्टिकल ही हमें पूरा डेटा के ऊपर याद करना है. इसमें जो डेटा याद करना है, सच में आपको बताऊँ क्या करना है. डेटा हमें इसलिए चाहिए कि हम इसमें मेंस में कहीं पे सबसे पहला डेटा तो हो गया 74% इंडियन 2021 में, 76% इंडियन 2022 में, पाकिस्तान 82, बांग्लादेश 66. तो अगर हम लोग देखें पाक, इंडिया और बांग्लादेश कितना है, ये 82% है, ये 74% है, ये 66% है. ठीक है, ये चीज़ें हमें लिख ली हैं एग्ज़ाम में, ये लिख कर आना है अगर हेल्थी डाइट के ऊपर क्वेश्चन आ रहा है. इंडिया 74 है, पहले 76 था. ठीक है, थोड़ा इम्प्रूवमेंट हो रहा है, पर क्या इतने इम्प्रूवमेंट से चीज़ें ठीक रहेंगी? नहीं, हमें और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है. ठीक है, अब आप देखिए ये चीज़, फूड तो आपका बढ़ रहा है पैसा, फूड कॉस्ट का, इनकम फॉल हो रहा है तो उससे कंपाउंडिंग इफेक्ट आएगा, तो उससे लोगों को और नहीं मिल रहा है. WHF सस्टेनेबल गोल और WHO हमें याद रखना है. 5 F's क्या है, फूड, फीड, फ्यूल, फर्टिलाइजर, फाइनेंस, ये 5 F's हमें याद रखते हैं. रीजन इज सफरिंग फ्रॉम प्रोटेक्टेड इफेक्ट, ये हमें कोई ऐसा मतलब नहीं है. ठीक है, और मोर वुमेन देन मेन बींग फूड इनसिक्योर, तो वुमेन जो है उसको ज़्यादा इनसिक्योर है विथ रिस्पेक्ट टू मेन. ठीक है, ये हमें रखना है. चाइल्ड अंडर 5 एज एज वेल एज अनीमिया अमंग वुमेन रिप्रोडक्टिव एज. ठीक है, 16% अंडर नरिश्ड है, कंट्रीज पॉपुलेशन इज अंडर नरिश्ड, ये हमें याद रखना है, ये हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है. 16% जो कंट्री की पॉपुलेशन है वो अंडर नरिश्ड है. ठीक है, और ये इसमें हमें इतना नहीं याद रखना है. 31.7% चिल्ड्रन इन इंडिया अंडर द एज ऑफ 5 शोड स्टंटेड ग्रोथ. ठीक है, ये हमें याद रखना है. देखो डेटा प्रॉपर यहाँ से आ रहा है, 1, 2. ठीक है, और 18.7% चिल्ड्रन अंडर फाइव फेसिंग हेल्थ प्रॉब्लम. ठीक है, हाईएस्ट रेट फॉर वेस्टिंग, तो यहाँ पे ये 3 हो गया. अब देखिए फोर्थ, 2.8% ओवरवेट है, 53% ऑफ वुमेन अनेमिया है, ये 5 हो गया. अब आप देखिए 1.6% एडल्ट इन कंट्री वर ओबीज, ये एक प्रॉब्लम आ गया, हेल्थी डाइट नहीं है लोगों के पास, पिज़्ज़ा बर्गर खा के रह रहे हैं. ब्रेस्ट फीडिंग 0 to 5 months प्रेवलेंस विद परसेंटेज 60 विच इज हायर देन द वर्ल्ड पॉपुलेशन, हाईएस्ट प्रेवलेंस, लो बर्थ वेट. ठीक है, हमें एक ये चीज़ हमारे लिए 7 पॉइंट इम्पोर्टेंट हो जाता है. ठीक है, और ये एक स्टार्टिंग में ये जो 1 पॉइंट है अपना वो तो इम्पोर्टेंट है ही है. तो देखो ये 7 पॉइंट्स प्लस ये 1, तो टोटल 8 पॉइंट्स है जो हमें डेटा मिल रहा है. कुछ नहीं है, बस डेटा है, कहीं भी हम अपने डेटा को यूज़ कर सकते हैं, और ये डेटा हमें एज अ फॉर्डर पॉइंट अपने आंसर राइटिंग में यूज़ करना है. तो थैंक यू गाइज, प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव योर ड्रीम्स, और मम्मी जो खाना दे प्लीज़ खाइए, लड़िए मत. थैंक यू.